दर्शकों नमस्कार। हिमवंती मीडिया पर आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है प्रीति चौहान। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि अब सर्दियों का मौसम शुरू हो गया है। ऐसे में कई तरह के संक्रमण और कई तरह की समस्याएं शुरू हो जाती है। तो इन समस्याओं से कैसे छुटकारा पाएं, कैसे इसका बचाव किया जाए, क्योंकि सर्दियों के मौसम में काफी तरह की आप भी जानते हैं कि प्रॉब्लम्स आती है। तो इस बारे में बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी, जरूरी जानकारी देने के लिए हमारे साथ जुड़े हुए हैं डॉक्टर मंगला। आप सभी को सुझाव देंगे, कुछ टिप्स देंगे कि सर्दियों में कैसे अपना ख्याल रखें। सर, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत स्वागत है हिमवंती मीडिया पर। थैंक यू जी सर, जैसे कि मैंने कहा, खासतौर पर एलर्जी, संक्रमण, इस तरह की काफी प्रॉब्लम्स जो बहुत कॉमन है वो आती है। तो बेसिकली ईएनटी से संबंधित सर्दियों में क्या क्या जो मेन रहता है प्रॉब्लम्स और कैसे उनसे बचें? ईएनटी में ज़्यादातर तो जुकाम जी और जुकाम की वजह से क्या होता है कि ज़्यादातर कान में भी इन्फेक्शन होता है, खासकर छोटे बच्चों के। जी और हमारे पास जो ज़्यादातर पेशेंट्स आते हैं वो मतलब एक्सट्रीम्स ऑफ एज, जैसे या तो बहुत छोटे बच्चे आते हैं या फिर अडल्ट, मतलब जी। ज़्यादा ओल्डर एज के जी। अडल्ट, क्योंकि थोड़ा सा जिनकी भी इम्यूनिटी कम होगी तो ज़्यादातर वायरल इन्फेक्शन होते हैं जी। तो वो ज़्यादा हो जाते हैं। गले में किस तरीके के संक्रमण हो सकते हैं सर, और कैसे उससे बचाव किया जा सकता है? गले में तो जैसे नॉर्मल इन्फेक्शन ही होते हैं, जैसे और कोई ऐसा कॉजेज कैसे, किस कारण से वो होते हैं? कॉजेज तो ज़्यादातर वायरल इन्फेक्शन हो रहे हैं आजकल। जी उनसे बचने के लिए हम क्या कर सकते हैं, जैसे क्राउडेड प्लेसेस में थोड़ा कम जा सकते हैं, या अगर जाना ही है आपको तो मास्क लगा सकते हो आप, जी। है ना। और अच्छी डाइट ले सकते हैं हम। जी और सबसे इम्पोर्टेंट क्या है, फ्रीक्वेंट हैंड वॉशिंग सोप से करना है। जी कम से कम 20 सेकेंड्स के लिए हम लोग मतलब हैंड वॉशिंग थोड़ा अच्छे तरीके से नहीं करते हैं। जी तो अच्छी तरह से 20 सेकंड तक साबुन लगा के अच्छे से हाथ धोना है। और जिन सरफेसेस को हम फ्रीक्वेंटली टच करते हैं उनको डिसइंफेक्शन कर सकते हैं, उनका जैसे आपका स्पिरिट से जी या हैंड रब से उनको साफ कर सकते हैं। जी सर, कोविड-19 के बाद काफी स्टडीज हुई और उसके बाद कहा गया कि मानव शरीर पर काफी उसके साइड इफेक्ट्स भी हुए जो वैक्सीन लगी। तो ईएनटी से संबंधित कोविड-19 के बाद क्या क्या बदलाव देखे हैं आपने? नहीं, कोविड-19 के बाद से मतलब अच्छी बात तो ये हुई है कि लोग थोड़े जागरूक ज्यादा हो गए हैं। जी जागरूकता बढ़ी है लोगों में जी इन्फेक्शंस के लिए। तो मतलब बेसिकली प्रिवेंशन के लिए लोगों को थोड़ा ज्यादा जागरूक हो गए हैं, क्योंकि उस मतलब समय अच्छी एकदम से बात ये हुई मौसम है। एकदम ऐसा टाइम आ गया था कि लोग एकदम तो जान मतलब पर बात आई थी। बिल्कुल, तो वायरसेस से लोग अब जागरूकता बढ़ गई है लोगों में बेसिकली। आपके पास प्रतिदिन किस एज ग्रुप के लोग ज्यादातर आते हैं और क्या कॉमन प्रॉब्लम? एक्सट्रीम्स ऑफ एज वाले ज्यादा आते हैं आजकल के टाइम में, क्योंकि थोड़ा जब भी इम्यूनिटी जैसे कम होती है तो उन लोगों को ज्यादा इन्फेक्शन हो जाते हैं। सर, ये जो वायरल है, खांसी जुकाम है या बुखार है, किस तरीके से पनपते हैं? क्या एक दूसरे से भी ये संक्रमण? ज्यादातर एक दूसरे से ही फैलते हैं, तभी इसीलिए हैंड वॉशिंग और एक आपका मास्क लगाना इंपॉर्टेंट हो जाता है। हैंड वॉशिंग इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि हम क्या करते हैं ज्यादातर अपने हाथ के गंदे सर्फेसिस पे लगेंगे, फिर उसके बाद हम उसको हाथों को टच करते हैं अपने आंख से या मुंह से टच करेंगे, तो फिर वो इन्फेक्शन हो जाता है हमको। सर, सर्दियों तो इसलिए हमको अपना आंख और कान नाक पे इन पे हाथ कम लगाना चाहिए, बेसिकली टच फेस कम टच करना है अपना। सर्दियों में हम देखते हैं कई लोग काढ़ा पीते हैं, गिलोय का जो जूस होता है वो पीते हैं, कई तरह के प्रिकॉशंस करते हैं। क्या वो सही है और किस हद तक कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। बेसिकली एक तो अगर आप बीमार हो जाओ बाई चांस में, वैसे अगर हो जाते हैं तो आप मान के चलो वायरल इन्फेक्शन कम से कम 1 हफ्ता लेता है ठीक होने के लिए। 1 हफ्ता लगेगा ठीक होने में। तो सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, आपकी बॉडी को चाहिए उस टाइम रेस्ट। तो सबसे इंपॉर्टेंट है अच्छी स्लीप लो, रेस्ट लो। विटामिन सी वाले फ्रूट्स ले सकते हैं, जैसे आपके संतरा होता है या कुछ मतलब विटामिन सी जिन फ्रूट्स में होते हैं, सिट्रस फ्रूट्स, तो वो ले सकते हो आप। हेल्दी डाइट लो आप, अच्छी डाइट लो, और पानी सबसे इम्पोर्टेंट, पानी अच्छी तरह पियो आप। और उसमें आप ग्रीन टी मतलब कोई किसी भी टाइप की टी, सूप्स जैसे आप बोल रहे हो, काढ़ा, मतलब वो सब आप ले सकते हो। और किस तरह खान पान में और किस तरह का परहेज या किस तरह की चीजें अधिक लेनी चाहिए सर्दियों में? घर का बना हुआ खाना खाइए, नॉर्मल खाना खाइए, ऐसा और तो कुछ नहीं है इसमें। नॉर्मल खाना खा सकते हो आप, घर का बना हुआ खाना खाइए, बाहर का थोड़ा अवॉइड कर लीजिए। जी, जैसा हमने सुना है, आपने भी कहा कि 1 सप्ताह जो है वायरस का एक टाइम पीरियड होता है। मतलब 1 सप्ताह से ज्यादा किसी को खांसी है या बुखार ज्यादा है या जुकाम ठीक नहीं हो रहा है, तो ऐसे ऑब्वियसली डॉक्टर के पास ही आना है आपको फिर तो।
डेफिनेटली आना ही आना है। अगर आपकी एक हफ्ते तक अगर आपकी खांसी है, वैसे तो पहले ही आ जाना चाहिए डॉक्टर के पास, बट अगर एक हफ्ते से ज्यादा खांसी है फिर तो डेफिनेटली आपको डॉक्टर के पास आना ही आना है। जी। और किस तरह का संदेश सर आप देना चाहेंगे अपनी तरफ से लोगों के लिए, जागरूकता संदेश है कि किस तरीके से अपना ख्याल रखें आने वाले समय में, बच्चे हैं चाहे वो कोई बुजुर्ग हैं? जैसा कि मैंने कहा, जागरूकता में यही है कि अपना स्वस्थ रहिए, अपना ख्याल रखिए। मेन आपको यही करना है कि अगर क्राउडेड प्लेसेस को थोड़ा अवॉइड कर लीजिए और अपनी हेल्दी डाइट लीजिए, अच्छी स्लीप लीजिए, अपना थोड़ा सफाई का ख्याल रखिए, खासकर अपनी हैंड वॉशिंग अच्छी रखिए, फेस को टचिंग वगैरह कम करिए। थैंक यू सर। बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी सर ने दी है, तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आपने जरूर इनकी बातें ध्यान से सुनी होगी। अपना ख्याल रखिए। अभी के लिए फिलहाल इतना ही, जल्द मिलती हूँ नई कवरेज और नई जानकारी के साथ। नमस्कार।